नमस्कार मु मधुस्मिता स्वागत करुच्ची मो चैनल मधुस्मिता क्राफ्ट कॉर्नर। आज आम प्रस्तुत करवा चिकेन पकोड़ा। ये वीडियोटे यदि आपण को भल लगी तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करदे। सब्सक्राइब बटन पाखे बेल आइकन को प्रेस करदे जद्वारा आपण मानक मोर नुआ नुआ वीडियोर नोटिफिकेशन मिल जाए। चिकेन पकोड़ा पई आवश्यक सामग्री गुड़िक है कॉर्नफ्लोर। एठी मो 5 ରୁ 6 चम्मच कॉर्नफ्लोर नहीं गोटे अंडा बाइंडिंग पई लूण हल्दी गरम मसला करी पत्ता लेंबू गोटे लंका गुंड अदा रसुण पेस्ट आउ चिकेन 500 ग्राम। चलो ये प्रस्तुत करवा चिकेन पकोड़ा। ये चिकेन को मु धोई नहीं आधे किसी भी पानी रखिबेनी एक्सेस पानी थी से सब काढ़ीदेवे। एथिरेबिका लेंबू लेंबू ये पका जाए चिकेन थिबा स्मेल चिकेन काटिदेव। अदा रसुण पेस्ट कॉर्नफ्लोर इधर मैं 5 ରୁ 6 चम्मच कॉर्नफ्लोर नहीं गोटे अंडा बाइंडिंग टाइम आउ सबुतिक मसला इधर पकईदेव। आपण ये चाहिए धनिया पत्र पकई पारे सबको भल भाव मिक्स करदे। यहीपरि भाव सबको भल भाव गोली देवे। आधे पानी ऐड करें। चिकेन को मैरिनेट करके आम 30 मिनट पर्यंत रखा तापर आपको छाणा। एबे यहाँ को रखिबार 30 मिनट हो सारे। चलतु एबे आपको छाणा। देखु एबे तेल गरम हो सारे। देखु एबे पकोड़ा सब छाई हो गला। एबे आपको काढ़ी गोटे प्लेट को काढ़ीदेवा। देखु एबे आम प्रस्तुत हो गला चिकेन पकोड़ा। से मुझे चाट मसला पकई दूची। पियाज गार्निशिंग कर दूची।